बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असिस्टेंट प्रोफेसर डॉक्टर यूनुस अहमद मैं प्रैक्टिस कर रहा हूँ हैबर मेडिकल सेंटर में पिछले 10 सालों से। मैंने अपना MBBS 2009-10 में हैबर मेडिकल यूनिवर्सिटी से किया। फिर उसके बाद मैंने मेडिसिन का जो ट्रेनिंग है वो मैंने इस्लामाबाद और आखिर में हैबर टीचिंग अस्पताल पेशावर से किया। फिर गैस्ट्रोएंटरोलॉजी यानी मैदे जिगर आंत का जो ट्रेनिंग है वो फिर मैंने हयाताबाद मेडिकल कम्प्लेक्स से किया और उसके बाद मैंने अपना प्रैक्टिस शुरू किया हैबर मेडिकल सेंटर में और अभी तक यहाँ प्रैक्टिस कर रहा हूँ। बात करेंगे एक और सोशल स्टिग्मा के बारे में, पेट में कुड़ या गुड़ की आवाज़ आना, जिसमें हम मेडिकल टर्म में बर्बोरिग्मी बोलते हैं। तो इसकी वजूहात ये है कि अगर किसी की आंतड़ियाँ नॉर्मली, देखिए नॉर्मली भी कुछ लोगों को होता है जिसको हम फिजियोलॉजिकल बोलते हैं, जब भी हम खाना खाते हैं और थोड़ा सा जो वो होते हैं वो नॉर्मल है, लेकिन अगर ये हद से ज़्यादा हो तो दिस इज़ एबनॉर्मल, फिर इसकी तशख़ीस ज़रूरी है। तो बात करेंगे इसकी वजूहात के बारे में। अगर आपके आंतड़ियों में जो जरासीम गट फ्रेंडली बैक्टीरियाज होते हैं, अगर वो हद से तजावज़ करे, बहुत ज़्यादा हो जाए, जिसको हम बोलते हैं स्मॉल इंटेस्टाइनल बैक्टीरियल और ग्रोथ, उसकी वजह से बहुत ज़्यादा ये कुड़ की आवाज़ आती है। अगर आप खुराक खाते हैं और उसको चबाते नहीं हैं, डायरेक्ट मैदे और आंतड़ियों में ले जाते हैं, तो फिर चबाने वाला काम आंतड़ियाँ और मैदा करती हैं, जिसकी वजह से कुड़ और गुड़ की आवाज़ें बहुत ज़्यादा आती हैं। अगर आप बहुत ज़्यादा चिकनाई वाली ऑयली चीज़ें खाते हैं तो उसकी वजह से भी पेट में इस तरह की आवाज़ें आती हैं। अगर आपको मिल्क से एलर्जी है, लैक्टोज आपको इंटॉलरेंस है, तो उसकी वजह से भी जब भी आप मिल्क पीते हैं, दूध पीते हैं, तो उसकी वजह से पेट में कुड़ की आवाज़ें आती हैं। अगर आपको कोई एलर्जी वगैरह है, ग्लूटेन एलर्जी है यानी सीलिक डिज़ीज़ है, गंदम की एलर्जी, तो उसकी वजह से भी खुराक के बाद इस तरह आता है। अगर आपको कोई पैरासिटिक इन्फेक्शन जैसे जार्डियासिस का इन्फेक्शन है, तो उसकी वजह से भी पेट में बहुत ज़्यादा गुड़ की आवाज़ें आती हैं। ऐसे मरीज़ को हम कहते हैं कि आप आए मैदे के डॉक्टर के पास, ताकि आपकी तशख़ीस हो कि इसकी वजह क्या है। वो वजह मालूम करके आपको इलाज बताएगा और आपकी ये प्रॉब्लम ठीक होगी। ऐसे मरीज़ों के लिए जनरल इंस्ट्रक्शंस ये हैं कि वो जब भी खाना खाएँ तो खाना चबा कर खाएँ, खाने के दौरान बातें ना करें, खाने के दौरान कोशिश करें कि पानी पिएं, लेकिन एंड में पानी ना पिएं, स्टार्ट में पानी पिएं। खाने के बाद थोड़ा सा उनको चाहिए कि वॉक करें, उनको चाहिए कि च्युइंगम वगैरह ये जो लोग बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं इनका इस्तेमाल कम करें। अगर कोई सिगरेट नोशी करते उसको तर्क कर दें। एक्सरसाइज या वर्जिश को रूटीन बनाएं, तो इंशाल्लाह उनके मसले बआसानी हल हो जाएंगे।